हेलो एवरीवन, आज के न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। आज हमारे पास आया है एक इंडक्शन कुकटॉप। ये जो इंडक्शन कुकटॉप है इसमें करंट तो आ रहा है, लेकिन इसका जो बटन प्रेस करने पर ऑन नहीं हो रहा है, ठीक है। और यहाँ पर लीकेज है जिसकी वजह से पानी घुसा होगा शायद। तो मैं इसे खोल के इसको अच्छी तरीके से साफ़ कर लेता हूँ। साफ़ करने के बाद इसका पैनल खोलता हूँ। तो इसका पैनल ये देखिए, पानी घुसने की वजह से इसका जो पैनल है पूरी तरीके से सड़ गया है। तो मैं इसे क्लीन कर लेता हूँ। मैंने इसको धो लिया हूँ, अब इसको सुखाने के बारी है। तो एक मैं बल्ब लेके इसको सुखाने वाला हूँ, क्योंकि अभी शाम का टाइम हो रहा है, अभी धूप तो मिलेगा नहीं। तो हमें इसे 200 वाट का जो बल्ब है इसी से हमें इसको सुखाना पड़ेगा। तो मैं जल्दी से इसे सुखा लेता हूँ। तो हमारा पैनल पूरी तरीके से सूख गया है। अब हम इसको लगा के देखते हैं कि ये पैनल ऑन होता है या नहीं। तो ये जो पैनल है पूरी तरीके से शॉर्ट है। फिर भी हम एक बार इसका जो कैपेसिटर है इसको एक बार लगा के देख लेते हैं, जो सड़ गया था। यहाँ पर 10 वोल्ट का रहता है। ये फ़िल्टर भी चेंज करके देख लिए, नहीं हुआ। तो मेरे ख्याल से इसका आईसी ख़राब होना चाहिए। तो देखते हैं, अगर हमारे पास सेकंड हैंड अगर दूसरा पैनल होगा तो हम दूसरा पैनल लगा देंगे, और अगर मैच नहीं हुआ तो आईसी चेंज करेंगे। तो मेरे पास 2 गो था, इसको लगा के दिए, ऑन नहीं हो रहा है। तो ये दूसरे वाला को लगा के देख लेता हूँ। ये इसका जो बटन ख़राब है, तो बटन को पहले चेंज कर लेता हूँ। तो अब हम इसको नया बटन लगा के चेक करता हूँ ऑन होता है कि नहीं। ये ऑन तो हो गया, लेकिन इसमें ज़्यादा हो रहा है लेकिन कम नहीं हो रहा है हीट, तो मतलब एडजस्ट। तो इसका जो माइनस वाला बटन है इसको हम नया लगा देंगे, और लगाने के बाद अब देखते हैं, हाँ ये वाला हमारा काम हो रहा है। तो हम इस पैनल को ही लगा देंगे। इस पैनल को लगाने के बाद हमने कस्टमर से 350 का चार्ज लिया है। बताइए आपको होते थे कितना लेते। तो अभी ये प्रॉपर काम कर रहा है। अब हम इसको स्क्रू टाइट करके एक बार इसको हीट करके देख लेते हैं। चलो हीट हो रहा है। चलो दोस्तों, कैसा लगा? अच्छा लगा तो वीडियो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।